हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। देसी कंपनी स्मार्ट वॉच ने जो कि फायरबोल्ट ने अपनी नई स्मार्ट वॉच को इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। इसका क्या नाम है, इसका जो कि रेट क्या है वो आपको लास्ट में दूंगा। चलो आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहले देसी कंपनी फायरबोल्ट ने अपनी नई जो कि स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दी गई है। ये कलेक्शन के तहत दूसरी स्मार्ट वॉच है। हाल ही ब्रांड में फायरबोल्ट क्वांटम लॉन्च किया गया था और अब कंपनी ने अपनी नई स्मार्ट वॉच को लॉन्च कर दिया गया है। अगर आप प्रीमियम लुक वाली स्मार्ट वॉच खरीदने का प्लान बना रहे हैं तो ये आपके लिए बड़ी ऑप्शन हो सकती है। इस वॉच की कीमत 3,500 रुपये यानी कि 35 रुपये से कम है, लेकिन इसके लग्जरी रोलेक्स वॉच जैसा प्रीमियम लुक मिलता है। काफ़ी हद तक ये वॉच फायरबोल्ट क्वांटम के समान है। कितनी कीमत है क्या है आप जान लेते हैं। और इसकी फीचर की बात कर लेते हैं। इस फायरबोल्ट इसके फीचर के साथ एक ट्रेडिशनल लुकिंग वॉच है। यह एक एंटी कोरेक्शन पाप्टिस और हाई टेक सीरियमेटिक बने ड्यूल सेट से लेस है। इसमें रोटेटिंग क्लाउड होम बटन और एक बैक बटन दिया गया है। यह IP67 सर्टिफाइड वाटर रेजिस्टेंट है। स्मार्ट वॉच एक सर्कुलर डायल के साथ आती है। इसमें HD रिजोल्यूशन वाला 1.28 इंच का डिस्प्ले है। इस हेल्थ फीचर की बात करें तो ये इस वॉच में हार्ट रेट मॉनिटर, SpO2 स्लीप ट्रैकर और पीरियड ट्रैकर जैसे लेस है। यह 120 स्पोर्ट्स मोड को सपोर्ट करती है। इसमें डिवाइस में सीधे ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए एक इनबिल्ट स्पीकर और एक डायल पैड दिया गया है। इसमें वॉइस असिस्टेंट के सपोर्ट और वॉच स्मार्ट नोटिफिकेशन, कैमरा कंट्रोल, वेदर अपडेट जैसी फीचर को प्रदान करती है। वो स्मार्ट वॉच में इनबिल्ट गेम्स भी मौजूद है। इसमें 220 mAh बैटरी दी गई है। कंपनी का दावा है कि ये 7 दिन तक बैटरी लाइफ मिलती है। इसकी कीमत की बात कर लेते हैं। इसकी कलर की बात करें, इसे कलर सिल्वर और ब्लैक सिल्वर और गोल्ड कलर पे पेश किया गया है। इसकी कीमत 3,500 रुपये 35 रुपये है। आप इसे फ्लिपकार्ट से और कंपनी की वेबसाइट से खरीद सकते हैं। इसका क्या नाम है आप जानते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यारा सा कमेंट करें ताकि सभी का पहुंचे कि फायरबोल्ट कंपनी ने कौन सी स्मार्ट वॉच इंडिया में लॉन्च की है, जिसका नाम है फायरबोल्ट बेलजर्ड स्मार्ट वॉच। जिसको एक बार फिर सुने, फायरबोल्ट बेलजर्ड स्मार्ट वॉच। जिसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ नोट कैमरा को प्रेस करें आल के बटन में मेरे सबसे बड़ा देखने के लिए। अगर आप लोग वीडियो देखना चाहते हैं पंजाबी में, उसका लिंक आई बटन में मिल जाएगा, उसको भी सब्सक्राइब करें और साथ नोट कैमरा को प्रेस करके आल के बटन में मेरे सबसे बड़ा देखने के लिए। अगर आप मन की बात पूछना चाहते इस वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं और मेरे सोशल मीडिया पे पूछ सकते हैं। मेरे सोशल मीडिया पे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सभी का रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा मैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो। बाय, टेक केयर, जय भारत।